IVM. The Croc'S Tales. Words aapke, kahani aapke liye. By Anand Sivakumaran. Freddy ki Fiat ho gayi flat. Part 2. Story so far. Freddy ki life takes a zabardast turn when roz raat koi uske beloved Fiat esophagus ke charon tire se hawa nikalta hai. Freddy is shocked to find ki ye kand uske dadaji ka bhoot kar raha hai. Just to give him a message. Take this car and go to Goa. Arboretum Village. Meet Margarita. She'll give you the treasure. Ab aage. Starting line, poppy seed. Starting line suggested by Priyanka Ganwani. Poppy seed. That's what the dickey of esophagus, Freddy's Fiat, smell like. At least Freddy ko to aisa hi laga. He couldn't remember when he'd smelled poppy seed, jiski wajah se usko aisa lag raha tha. He also had no idea why there should be the smell of poppy seed in his dickey. And he didn't care. Use to bas is baat se matlab tha ki wo khud dickey mein kaid tha. Haath aur pair bandhe huye, muh mein hanky thusa hua. No, he wasn't being kidnapped. Aparan to esophagus ka ho raha tha. But let's go back to the beginning. Or at least jahan se ye pura bakheda shuru hua tha. With Jasmine. The sweet young girl who had locked Freddy in the dickey and stolen esophagus. Amma, aap bhi kamal karte ho. Yehi kehne wale the na? I know. On one side, hum apaharan jaise violent activity ki baat kar rahe hain. Upar se, Freddy jaise hatte katte specimen ko kabu mein karna, koi sweet, abla type ladki kaise kar sakti hai? Par hua to tha. How? Jawab hai, majboori. वो कहते हैं ना मजबूरी का नाम महा एक्चुअली कहावत तो आप सब जानते ही हो. मैं यहां बोल के खाली पीली कोर्ट केस में क्यों फंसू. इंस्टेड चलते हैं जैस्मिन की मजबूरी पे. सॉरी, कोई अंधा बाप या डिवोर्स्ड भाई नहीं था. नॉर हैड शी बेट ह्यूज अमाउंट्स ऑफ मनी ऑन आईपीएल जो अब उसको चुकाना था. वैसे भी बॉस, एक फियाट को बेच के कौन सा कोई करोड़पति बन जाता है. जैस्मिन की मजबूरी थी उसका बॉस मोहित ठाकुर. नाम तो सुना होगा. अच्छा, नहीं सुना. दैट मीन्स यू डोंट वर्क इन एडवर्टाइजिंग. मोहित ठाकुर वॉज अ हॉट शॉट एड फिल्म डायरेक्टर. बोले तो दी एड फिल्म डायरेक्टर. विराट और अनुष्का हो या टाइगर और दिशा, एवरी सेलेब कपल वॉन्टेड कि उनके एड्स मोहित ही डायरेक्ट करें. एंड मोहित वॉन्टेड अ फियाट. वैसे एड धुलाई के पाउडर का था और मोहित को फियाट में शूट करना था. समझ में नहीं आता है, बट वॉट टू डू. क्लाइंट चू भी नहीं करता था मोहित के सामने. सो ओनली प्रॉब्लम वॉज कि गोवा में कहीं भी फियाट मिल नहीं रही थी. मीन्स कि फियाट्स तो थे बट नॉट इन द चकाचक कंडीशन दैट मोहित वांटेड. एड फिल्म वाला था, प्लस एड में रणबीर और आलिया थे. कम ऑन, कोई खटारा गाड़ी से काम थोड़ी चलाता. व्हाई डिडंट दे थिंक ऑफ इट बिफोर लीविंग मुंबई. अरे, मोहित को इंस्पिरेशन गोवा पहुंचने के बाद आया था. दे कुड हैव गॉटन अ फियाट फ्रॉम मुंबई, बट उसमें एक दिन निकल जाता. And they had Ranbir and Alia available only for that day. So as always, Mohit ne Shahi Farman jari kiya. Jasmine ko, Fiat or fired. This was nothing new for Jasmine. Mohit ko aise vichitra chul chadte hi the. In a location 300 kilometers from Srinagar, he suddenly wanted a pole dancer. Jasmine ne uska jugaad kaise kiya, that's another story. Filhal, let's get back to the Fiat. Jasmine could have quit or let Mohit fire her. But सच ये था कि she loved her job and working for Mohit. Most of all, she loved Mohit. Of course, ये one-sided love था, वरना किसी boyfriend की ये जुर्रत to threaten to fire his lady love. Anyway, let's get back to where Jasmine was गोवा की गलियों के खाक चानोइंग, trying to find a Fiat. Ambassador मिला, Porsche भी मिला, पुराने time का Jeep भी मिला, but no Fiat. Till she saw esophagus, जिसमें बैठ के फ्रेडी चला था आबरम विलेज की तरह टू मीट मार्गरीटा एंड गेट हिज ट्रेजर. जैस्मिन और फ्रेडी के बीच गाड़ी को लेके काफी लंबा वार्तालाप हुआ, बट हम टाइम बचाने के लिए सिर्फ हाईलाइट से काम चला लेंगे. सर, वी लाइक टू रेंट योर कार. हर नेम इज esophagus एंड शी इज नॉट फॉर रेंट. एक घंटे का सवाल है. वी जस्ट नीडेड टू शूट एन एड. फिर तो डेफिनेटली नहीं. तुम शूटिंग वाले फुल डेंजर हो, पता नहीं क्या क्या तोड़ोगे. आपको जितना पैसा चाहिए हम
350 crore हैं? प्लीज सर, मेरे जॉब का सवाल है और मेरे फ्यूचर का, टफ लक सर, आई एम बेगिंग यू। अगर फ्रेडी ने इस सवाल का जवाब सिर्फ ना में दिया होता या कुछ कहे बिना ही चला जाता तो शायद वो डिक्की में नहीं पहुंचता, बट उसने ऐसा नहीं किया। उसने वॉलेट निकाला, उसमें से 1 रुपए का सिक्का निकाला और जैस्मिन के हाथ में रख दिया। जैस्मिन ऑलरेडी फ्रस्ट्रेटेड थी, एक तरफा प्यार का फ्रस्ट्रेशन, बॉस के आर्बिट्री विम्स एंड फैंसीज का फ्रस्ट्रेशन, सुबह से रास्तों में भटकने का फ्रस्ट्रेशन। दिस वॉज द लास्ट स्ट्रॉ। उसका सर घुमा, उसने कॉइन फेंका और एक बड़ा पत्थर उठाया और फ्रेडी के सर पे मारा। फ्रेडी वेंट डाउन फॉर द काउंट। जैस्मिन डर गई, भागने वाली थी, पर तभी मोहित का कॉल आया, रणबीर और आली ऑलमोस्ट रेडी हैं, वेयर इज माय फिएट। मोहित ने एक्चुअली 4-5 और शब्दों का प्रयोग किया था, बट पब्लिक मोरालिटी के तहत वे आर सेंसरिंग दोस। जैस्मिन अपना रेजिग्नेशन फोन पे देने ही वाली थी तब उसे आइडिया आया। फ्रेडी बेहोश था, फिएट सामने था, सिर्फ 2-3 घंटे की बात थी। एंड दैट्स हाउ फ्रेडी पहुंचा डिकी में और फिएट पहुंचा शूट पे। रणबीर और आलिया फिएट के अंदर थे, कैमरा ऑन था, डायलॉग्स बोले जा रहे थे, सब ठीक चल रहा था और तभी फ्रेडी को होश आया। होप अब तक की स्टोरी आपको पसंद आई। नेक्स्ट एपिसोड कमिंग ऑन मंडे। एंड इफ यू लाइक टू सेंड मी अ वर्ड और फ्रेज टू स्टार्ट एनी ऑफ द पार्ट्स ऑफ माय स्टोरीज, सेंड इट टू मी एट anand@planetcroctales.com। दैट्स @planetcroctales.com। सी यू।